गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम इंग्लिश पढ़ेंगे और बच्चों आज हम इंग्लिश में साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे। ठीक है, इससे पहले भी देखो बच्चों हम साउंड ऑफ ओ पढ़े थे इससे पहले भी। आज भी हम साउंड ऑफ ओ पढ़ेंगे। ठीक है बच्चों, ये आपकी इंग्लिश की बुक के पेज नंबर 23 पर है। ठीक है बच्चों, मेरे साथ साथ बोलना। सबसे पहले हम इन वर्ड्स को पढ़ेंगे और उसके बाद इन्हें हम अपनी कॉपी में लिखेंगे। ठीक है, MOP मोप। बच्चों मोप मिस होता है पोचा। ठीक है, TOP टॉप। टॉप मिस लट्टू। HOP होप। होप मिस रस्सी कूदना। ठीक है, LOCK लॉक। लॉक मिस ताला। ROCK रॉक। रॉक मिस पहाड़ या बड़ा सा पत्थर। COCK कॉक। कॉक मिस होता है बच्चों मुर्गा। GOAT गॉट। गॉट मिस बकरी। BOAT बोट। बोट मिस नाव। COAT कॉट। कॉट मिस कोट। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पे हम फोनिकल ड्रिल्स पढ़ेंगे। BOY बॉय। बच्चों ये सारे जो वर्ड हैं वो उनमें साउंड ऑफ ओ का यूज़ हो रहा है। ठीक है, BOW बाओ। GOD गॉड। COW काओ। NOT नॉट। JOY जॉय। SOW शोर। POD पोड। NOW नाव। GOT गॉट। TOY टॉय। ROW रो। ROD रॉड। HOW हाउ। LOT लॉट। ठीक है बच्चों, अब बच्चों इनको हम अपनी इंग्लिश की कॉपी में लिखेंगे, तो जल्दी से आप लोग अपनी कॉपी निकाल लो। ठीक है, यहाँ पे देखो मैंने मेरी कॉपी निकाल ली है बच्चों। ठीक है, अब बच्चों सबसे पहले हम हेडिंग मेंशन करेंगे। साउंड ऑफ ओ। ठीक है बच्चों, अब हम लिखेंगे MOP मोप। मोप मीन्स पोछा लगाना या पोचा। ठीक है बच्चों, उसके बाद बच्चों हम लिखेंगे TOP टॉप। टॉप मीन्स क्या होता है बच्चों? टॉप मीन्स होता है लट्टू। ठीक है, उसके बाद बच्चों हम लिखेंगे LOCK लॉक। लॉक मीन्स होता है बच्चों ताला। ठीक है, उसके बाद बच्चों हम COCK कॉक। कॉक मीन्स होता है बच्चों मुर्गा। ठीक है, उसके बाद GOAT गॉट। गॉट मीन्स क्या होता है बच्चों? गॉट मीन्स होती है बकरी। बकरी। ठीक है बच्चों यहाँ पे देखो मैंने आपको 5 साउंड ऑफ ओ लिखवाए हैं। ठीक है, आप लिखना इनको सुंदर सुंदर और अच्छे से याद करना इनको। ठीक है बच्चों, जय हिंद बच्चों।